दोस्तों क्या होगा अगर हम एक फैन लें और उसके तीनों पंखियों पर नारदाने लगाकर उन दोनों को एक साथ चला दें। तो दोस्तों ऐसा ही अमेजिंग एक्सपेरिमेंट किया है द फेमस इंडियन यूट्यूबर मिस्टर इंडियन हैकर ने। अब दोस्तों ये रहा टेबल फैन और इसके ऊपर लगा दी है अनारदाने। आप खुद ही देख लो कि क्या होता है। दोस्तों जैसे ही फैन को चलाया जाता है तो बहुत सारे नारदाने जलने लगते हैं और बहुत अच्छा नज़ारा देखने को मिलता है।